स्टीम देने से बच्चों को विंटर में सर्दी खांसी से बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। सर्दियों में बच्चों को बार बार खांसी और कफ नहीं होती है ना। होता क्या है, सर्दियों के दिनों में जो हवा होती है वो बहुत ही ठंडी और सूखी होती है। जब बच्चे सांस लेते हैं तो यही हवा उनकी नाक और गले को सूखा बना देती है, जिसकी वजह से उनकी प्राकृतिक सुरक्षा ढाल कमजोर हो जाती है। बच्चों की इम्यूनिटी भी तो अभी बन रही होती है। बच्चे स्कूल जाते हैं, भीड़ भाड़ की जगह जाते हैं, बंद कमरे में रहते हैं, ठंडा पानी पीते हैं, जिसकी वजह से बच्चों को सर्दी जुकाम ज्यादा हो जाता है।